इंसान को हमेशा खुश ही होना चाहिए। गंभीर तो गौतम भी है। इंसान को हमेशा सीधा ही होना चाहिए। उल्टा तो तारक मेहता का चश्मा भी है। इंसान में अक्ल होनी चाहिए। सूरत तो गुजरात में भी है। वैसे भी इंसान के संस्कार बड़े ही होने चाहिए। छोटा तो भीम भी है। इंसान को गद्दार होना चाहिए। वफादार तो कुत्ता भी होता है। एम पण इंसान ने सिंपल होવું જોઈએ। वीआईपी तो अंडरवेयर भी છે।